अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं हायर की वॉशिंग मशीन का, जिसका मॉडल नंबर है हायर। ये फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, जिसका मॉडल नंबर है HWM 85-826। और इसकी जो ख़ासियत है वो है ऑटो रीस्टार्ट टेक्नोलॉजी इसके अंदर मौजूद है। ये इसका बॉक्स है, अभी हम आपको अनबॉक्स करके दिखाएंगे। ये बॉक्स के ऊपर की चीज़ें हैं, डिटेल्स इन्होंने दी हुई हैं, ठीक है। ये हम आपको अनबॉक्स करके दिखाते हैं। हम ये अनबॉक्स करने जा रहे हैं, देखते हैं इसमें क्या चीज़ें मिलती हैं। सबसे पहले इसमें देखें इसकी जो मेरे ख्याल से जो मशीन की बेस पे लगता है, नीचे डाउन साइड पे वो है शायद। देखते हैं थर्माकोल है इसकी सेफ्टी के लिए। चॉपर लगी हुई है इसके अंदर, चॉपर निकालता है। ये थर्माकोल की शीट लगी हुई है इसमें, वहीं पे पैक है। आपको मशीन दिखाते हैं, ज़रा सामने में दिखाएं मशीन तो ऊपर से क्या दिख रहा है इसके अंदर। ये मशीन है, ये इसका फ्रंट पैनल है। चेक करते हैं इसके अंदर भी सेफ्टी के लिए थर्माकोल लगाया हुआ है। ये अच्छा है, आप उसको कहीं आगे सिंक भी यूज़ कर सकते हैं। ऊपर एक नलका लगाने को दे रहा है आपके काम में आ जाएगा। ये इसको आप अंदर से देख लें, इसमें जो चीज़ें, ये इसका पाइप है, ये इसके साथ आया है, जो हमें इसको फिटिंग के वक्त काम आएगा। फिलहाल इसको बंद करते हैं और इसको डिब्बे से बाहर निकालते हैं। ये है मशीन का लुक, ग्रे कलर में हमने दिया है, मेटालिक ग्रे है मेरे ख्याल से। मैं आपको दिखाता हूँ मशीन है। इसका बैक साइड का वाटर का पाइप है, ये इसका बैक है। अंदर से दिखाता हूँ आपको, ये अंदर से इस तरह से दिखती है। ये पूरा इसका ऑटो सिस्टम लगा हुआ है। ये मेरे ख्याल से डिटर्जेंट आप इसमें डालेंगे, ये डिटर्जेंट की जो है ट्रे है, इस तरह से आप बंद कर दो। ये मेरे ख्याल से फिल्टर लगा हुआ है, दो साइड में फिल्टर लगा है। ये इसका फ्रंट का पैनल है, ये पावर है, ये सेटिंग्स हैं, ये इंडिकेशन है, और ये स्टॉप और पॉज वाली इसके अंदर सिस्टम है। इसका मेटल का नीचे जो है वो मेटल का है, ऊपर मेरे ख्याल से ये प्लास्टिक है इसका। ये अनब्रेकेबल इसका ग्लास है,
ये पाइप आया था मशीन के साथ, लेकिन ये पाइप जो है वो छोटा पड़ रहा था, तो हमने जुगाड़ बनाई है। जुगाड़ ये है कि 2 हमने ये खरीदे कनेक्टर, एक मेल है एक फीमेल है, और 2 छोटे छोटे पाइप ले लिए हमने प्लास्टिक के PVC पाइप, और एक बड़ा पाइप ले लिया हमने ये वाला, और इसको हमने इससे कनेक्ट कर दिया। ये देखें इसमें चूड़ी नहीं है, तो ये पाइप से डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा, और ये दूसरा वाला दूसरे एंड से कनेक्ट हो जाएगा। इसके देखें ऊपर चूड़ियाँ हैं और इसके अंदर चूड़ियाँ हैं। ये जो मशीन में लगने वाला पार्ट है वो इसमें फिट हो जाएगा। इस तरह से हमने जुगाड़ बना ली, ताकि अभी हम आपको मशीन में लगा के दिखाते हैं किस तरह ये लगेगा। तो वो जो हमने जुगाड़ बनाई थी वो ये है, इस तरह से ये हमने उसको टाइट कर लिया है। तो ये वाला जो चूड़ी वाला है अंदर, इसको हम यहाँ टाइट कर दें। इस तरह पाइप के साथ तो टाइट नहीं होगा, तो इसको खोल लेते हैं, इसको टाइट कर लेते हैं, फिर इसको फिक्स कर लेते हैं। इसका जो कनेक्टर था वो मैंने जो फ्लश निकाल दिया है अपने घर का, और मैंने इसको इसके अंदर ये दूसरा वाला कनेक्टर लगा दिया, और इसको इस तरह से खाली आपको क्लिप से करना है, और ये यहाँ से फिक्स हो गया। बस यहाँ से आप पानी ऑन करें और कपड़े धोना स्टार्ट। इस तरह से मैं इसको एक्सटेंड किया, ये जुगाड़ लगाई, और जिस तरह से पाइप ये क्लिप लगा है इसको टाइट करने के लिए। ये पाइप जाना है, यहाँ से कनेक्टर है, ये इधर कनेक्ट हो जाएगा। पानी सारा ड्रेन कर दिया इसमें, नीचे पाइप से निकल रहा है। मशीन जो है वो हमने पूरा प्रोसेस कर दिया है। और कपड़ा देखें चादर डाली थी हमने, तकरीबन ये सूखी हुई है। हमने इतना ज़्यादा इसको ड्राई पे लगाया नहीं था, इसको हम तार पे सुखाएंगे, ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी हम अपनी खर्च नहीं करेंगे, बिल बहुत आ जाता है उससे। फिलहाल ये बेहतरीन साफ़ भी हो गया है, चेक करें देखें, और इसमें स्मेल भी नहीं है, सूंघ के देखी हमने, और ना कहीं पे सर्फ वगैरह लगा हुआ है। ये एक चादर डाली थी हमने, ये दूसरी चादर डाली थी, ये नीचे पड़ी थी, ये भी बिल्कुल सूख चुकी है। तो भाई बेहतरीन एक्सपीरियंस रहा है फिलहाल, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।